ये लो। ये मेरा टिकट है। आप पिज़्ज़ा ये आपका पड़ेगा। ओली के पापा की तकलीफ नहीं है। ओली के पापा जो है वो फिर क्या कहता है सर? कोई मंगाना ही नहीं। बर्गर कहता लेते हैं। अरे तूने मैंने क्या पूरा खाने पापा वो खाया पापा के ना वाले का पूरा खाने मैं खा लूँ। इसकी कोक मंगाना कभी भाई खा लो, उसने खाना है। वो ना एक कोक ला कर दे दिए। क्या? आबरू के विंग्स आ गए। ये आबरू के हैं, आबरू के पास है। नाश्ता नहीं है अभी। ये आई है। इनका भी अच्छा और उसका भी अच्छा अबरीश, फ्लेवर वाला मैं चेंज कर अबरीश इधर देखना। नींबू डालना बोलो ओ आज सब्जी को खोल देते हैं विंग्स देना। विंग्स गरम बहुत है, लेकिन इनके सब विंग्स आज अच्छे हैं। मुझे भी खाना है मान ले तक कि नहीं मैं खाए ये फिनिश कर लो। ये ना फिर बाद में डोनर फ्राइज अबरीश को भी चेक करा। क्या
साइड वाली ने वो अच्छा साइकिल चल Ali prisa. Ali Abrish Abrish मैम आपका टाइम 3:15 में खत्म हो जाएगा। ठीक है। नहीं क्या अभी तो पड़ा है। आंटी क्या चाहिए? 3:15 पे टाइम ख़त्म होगा। कितने का? 3:15 पे। आ भी कितने हुए हैं? अरे जल्दी है। आबरू किधर गई है? आबरू वो उसका है। वो उतार दो। तो इसके ऊपर चल के दूसरी साइड पे जाते हैं ना। वो उसका है। बाहर नहीं फेंकते। जी
बैठो। अली